कुछ कह रहा है रास्ता तू चल, बुला रहा खुला आसमान निकल। अब भूल के सारा जहां सफर, हाँ ये सफर किधर ना हो खबर। बस रास्ते रास्ते हो मंजिलों से फासले फैला के, पर यहाँ परिंदों की तरह छूना है आसमां। परिंदों की तरह छूना है आसमां। परिंदों की तरह छूना है आसमां।